अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल है? खैर खैरियत, ठीक ठाक। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। मैं आपकी खिदमत में इमरान इंजीनियर। आज मैं आया हूँ ब्लॉक नंबर 8 पर। तो स्टील तो मैंने चेक कर लिया था, तो बाकी ये है कि इनको मैंने कंक्रीट की गोएड दे दी थी कि आप जाके तैयारी करें और अपना शुरू करें। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह से स्टार्ट हो गई है। ये देखें, कंक्रीट स्टार्ट है। वो देखें, पंप लगा हुआ है। और इस साइड पर देखें, टीएम है। ये प्लांट है, बैचिंग प्लांट। यहाँ से कंक्रीट लोड हो रही है। ये देखो, ये लोडर है। कितना स्मूथली काम हो रहा है। वो देखें, टीएम, लोडर, बकेट। फिर उसके बाद ये प्लॉट है, 53/58 का एरिया है। ये पंप है, पंप से कंक्रीट हो रही है। उसके रेडियस देखें, ये पंप है 82 मीटर का। क्योंकि इसलिए है कि पंप का एक तो देखो ना, वो दूर लगा हुआ है, तो इसलिए है कि इसका रेडियस पूरा करने के हिसाब से बड़ा पंप हायर किया है। वो देखें, ये मटेरियल है, सैंड है, क्रैश है। ये सैंड है, उसकी बैक साइड पे क्रैश है। वो उसमें सीमेंट भरा हुआ है। ये देखें कितने काम हो रहा है। देखें, कंक्रीट हो रही है माशाल्लाह, ज़बरदस्त। वाइब्रेटर भी रखा हुआ है, तो इस हिसाब से मतलब यहाँ पर कंक्रीट हो रही है। ये स्टील है, बेहतरीन स्टील बना हुआ है। ये देखिए, ये पंप है। मैं आपको सारी जगह का विजिट करवाता हूँ, देखते जाएँ। ये वो राफ्ट है जो हमने पहले की थी। क्यूरिंग कर रहे हैं, मगर वही बात है कि सुबह गाड़ी आएगी तो क्यूरिंग होगी। ये राफ्ट है ब्लॉक नंबर 8। इसकी लीन हो रही है, कंक्रीट हो रही है। सॉरी, 124 है। कंक्रीट का एक अपना ही मज़ा होता है कि जब भी रात की ड्यूटी होती है तो फिर उस हिसाब से कंक्रीट की तैयारी की जाती है। फिर उस हिसाब से मतलब काम किया जाता है। मैं आपको पल पल की खबर देता रहूं। ये पंप है, देखो कैसे लेबर वाला काम कर रहा है। इसको कवर करना भी बड़ा मुश्किल होता है यार। एक होता है ना कि बंदा इसको कवर करना, फिर उसको देखे ना। प्लीज़ आने वाले सब यूज़र से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आने वाली वीडियो आप तक रसाई हो सके। मैं आपकी खिदमत में हाजिर इमरान इंजीनियर। मेरे छोटे से ब्लॉग के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। वो देखें, सामने ऑपरेटर खड़ा हुआ है। टोटल वाईफाई सिस्टम होता है, ये हाइड्रोलिक पंप है, तो उन्हीं के पास हैंड में ही होता है सारा कुछ कंट्रोल।
ये लोडर है, बेचिंग प्लांट। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। आने वाली हर वीडियो आप तक। देखो वाइब्रेटर की तैयारी कर रहे हैं। अब ये वाइब्रेटर लगाएंगे इसको कंक्रीट को। प्लीज़ वीडियो वॉच पूरी किया करें। टीएम बहुत देर से पहुंच रही है।